आज मैं ड्राइंग रूम पे पेंटिंग करने वाली हूँ। एक्चुअली टीवी के जो पावर केबल है वो बहुत बुरा लग रहा है। इसके साइड पे मैं पेंटिंग करके मैनेज करने वाली हूँ। हेलो एवरीवन, मैं हूँ रिमी। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ से स्टार्ट करने वाली हूँ और मैं यहाँ पर ऑलरेडी पेंसिल से एकदम लाइट करके आउटलाइन कर लिया है। एकदम लाइट करके आप भी आउटलाइन करके कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आसान होगा इसलिए, नहीं तो मैं आउटलाइन करके बहुत कम ही पेंट करती हूँ। बट वॉल के ऊपर इसलिए मैंने कोई रिस्क नहीं लिया है ताकि इधर उधर हो जाए, उससे तो अच्छा है कि पहले आउटलाइन कर लूँ। तो एकदम लाइट करके करें। और मैं यहाँ पर ब्लैक एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ जो मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे, या फिर अब ऑनलाइन भी ले सकते हैं, जैसे अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे भी आपको मिल जाएगी। तो ये हमारी नई घर है, यहाँ पर कोई भी पेंटिंग कुछ भी नहीं है। मेरे हस्बैंड की अभी दूसरे जगह पर दूसरी कंपनी है, तो यहाँ पर हमें नए ये घर मिला है। तो सारे वॉल एकदम खाली है, तो मैं यहाँ पर बहुत सारे पेंटिंग करने वाली हूँ। आप पहले जो घर पे थी वहाँ पर भी मैंने काफ़ी सारे पेंटिंग कर चुकी हूँ और वो सारे वीडियोस आपको मेरी चैनल पे मिल जाएगी। आप चाहे तो एक बार चेक कर लेना। तो यहाँ पर भी बहुत सारे बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर ना आप बहुत सारे ब्रांचेस बनाइए, वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने नीचे भी कर लिया है। अब ऊपर में आप देख सकते हैं मेरी लेफ़्ट साइड के ऊपर वो जो पॉट के ऊपर है ना, वो भी मैंने की थी। एक्चुअली वो भी हैंड पेंटेड है, तो आप वो भी कर सकते हैं उसको देख के। तो चैनल पे मिल जाएगी आपको। और ये कलर हाँ, क्योंकि मैं यहाँ ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपकी अगर वॉल आपकी डार्क कलर की है ना, तो आप लाइट कलर यूज़ कर सकते हैं। वाइट कलर भी यूज़ कर सकते हैं। लेमन येलो भी बहुत अच्छा लगेगा, वो भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि वाइट के ऊपर ये ब्लैक से मैं कर रही हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बट अब डार्क के ऊपर भी वाइट कलर से जब करेंगे ना, तो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो अब यहाँ पर बार्ड के पेंटिंग करने वाली हूँ। तो ये सारे ब्रांचेस तो अधूरा है बार्ड के बिना। तो ये भी मैंने पहले आउटलाइन करके रखी थी। और सेम ब्रश में यहाँ यूज़ कर रही हूँ। আর তোমরা বাঙালি হলে কিন্তু বাংলায় কমেন্ট করতে পারো, কি জানতে চাও বলতে পারো, সব প্রশ্নের উত্তর বাংলায় পেয়ে যাবে। আর আমার ব্লগের চ্যানেল আছে পুরো বাংলায়, তো ওটাও দেখতে পারো। আমি লিঙ্ক ডেসক্রিপশনে অলরেডি দিয়ে দিয়েছি, একবার চেক করে নিও। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, दोनों चिड़िया साथ में बात कर रहे हैं जैसे, ऐसा लग रहा है। तो बहुत सारे आप बर्ड बना सकते हैं। मैंने यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं बनाई है, बट बाद में ऐसा लगेगा तो मैं बाद में ज़रूर बना दूँगी। आप ये पेंटिंग देख के कुछ आइडिया ले सकते हैं, क्योंकि हमारे सारे घर में तो ऐसे होते हैं ना, यहाँ पर केबल, वहाँ पर, यहाँ पर, वो अच्छा नहीं लगता है। तो उसको आप इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो कितनी आसानी से मैनेज हो जाती है। अब इसका यहाँ तक भी बना सकते हैं। अगर आपको लीव्स पसंद नहीं है, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर मैं लाइट ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ और मैं यहाँ पर हार्ट शेप की लीव्स बना रही हूँ। बट अब हार्ट शेप के बिना ऐसे भी बना सकते हैं। तो ये मुझे लगा कि चलो कुछ अलग कुछ करें, तो इसलिए मैं यहाँ कर रही हूँ हार्ट शेप में। तो अब नॉर्मल भी बना सकते हैं। क्या है, जब मैं ये पेंटिंग कर रही थी ना, तो तब मैंने ना वो दूर से बहुत टाइम मैंने नहीं देखा, तो मैं ऐसे बनाते जा रही थी लिप्स। तो कुछ टाइम बाद मैं मम्मी को मैंने बोला, तो मम्मी बोल रही थी लिप्स कुछ ज़्यादा मैंने ऑलरेडी बना चुकी थी। बट आप ऐसा गलती ना करें, बहुत सारे लिप्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी थोड़ी छोड़ के इस तरीके से बनाइए, तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। मैंने कुछ ज़्यादा ही बना चुकी थी, तो वो मैनेज करने की जगह नहीं है। बट मैं क्या करूँगी, बाद में कुछ ज़्यादा ही ब्रांचेस बना दूँगी और बर्ड्स भी बना दूँगी, ताकि लीव्स को ज़्यादा ना दिखे। आई मीन वो ज़्यादा नज़र आए तो लीव्स थोड़ी हाइड हो जाएगी, इसलिए।
तो यहाँ पर मैं लाइट ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। डार्क ग्रीन भी यूज़ कर सकते हैं, टर्कोइज ब्लू भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ग्रीन के ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगी। है ना, बहुत खूबसूरत। तो ज़रूर इसको ट्राई करें और कमेंट सेक्शन पे बताना आपको इस डिज़ाइन कैसी लगी। और भी बहुत सारे आपको मिल जाएगी मेरे चैनल पे वॉल पेंटिंग के ऊपर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ वेरी वेरी गुड डे। तो इस तरीके से आपको लीव्स बनानी है। जहाँ जहाँ पर कम लग रहा है वहाँ पर थोड़ी बना दीजिए, गैप ज़्यादा लग रहा है। तो ये देखिए मैंने कंप्लीट कर चुकी हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। टेक केयर, हैव अ वेरी वेरी गुड डे। बाय बाय, सी यू सून।